गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज मैं फिर से आप सबके बीच एक रिक्वेस्ट वीडियो लाई हूँ और ये वीडियो मैंने पहले भी किया है। और गाइस, ये स्लेजिंग चैलेंज वीडियो है और अभी मैं करूँगी और ये पार्ट 2 है। तो आप लोग देखिएगा और बोलिएगा कैसा हुआ है। और आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया है मुझे 20-25 बार स्नेचिंग करना पड़ेगा, छींकना पड़ेगा। तो देखती हूँ कर पाती कि नहीं, कोशिश करूँगी करने के लिए, बट देखती हूँ होता है कि नहीं। 20-25 बार, बाय गॉड। तो गाइस, चलिए वीडियो में देखते रहिए और बताइएगा मैंने किया है कि नहीं। ये देखिए, मैं इसी से करूँगी क्योंकि बाकी चीज़ों से मुझे ठीक नहीं आता है। बस इसी यही तिनके से ये झाड़ू का तिनका है, देखिए। तो मैं इसी से करूँगी। और देखिए गाइस, मेरा बेटा सो रहा है तो मैं सोची अभी वीडियो बना लेती हूँ। अगर बेटा उठ जाएगा तो फिर हल्ला चिल्ला स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं ज़्यादा बकबक ना करते हुए। तो ये रहा। अच्छा, खाना चाहिए तुझे? हाथ रोको, मैं देती हूँ। ये लो, तुम्हारी बेटी खा लेगी और ये लो, तुम खा लेना। मजाक कर रही है, सच में बेटी भूखी है, खाना दीजिए ना। भाग यहाँ से, तुम्हारा बाप खाना रखा है, तुझे खाने का दे दूँ? अरे बेटा, बेटा भिखारी खाना लेके भाग गया। भैया, मैं आपको नहीं मारूंगा। थोड़ा दिमाग से कमजोर है, इसलिए खाना नहीं मिलोगी। चलिए, हम तुम बाप बेटी को अच्छा खाना खिलाओगे। भैया, माँ, छोटी मामू से आंसू निकल गया है। मैं कॉलेज जा रहा हूँ, कुछ पैसा देती तो मैं अपना फी जमा कर देता। माँ, उसे 1 भी रुपया मत देना। माँ, उसे 1 भी रुपया दे दी ना तो मुझे बेटा मत कहना। मेरे पास 1 भी रुपया नहीं, मैं तुझे 1 भी रुपया नहीं दूँ। बेटा हो ना, इसलिए तुम्हें चला लो, अपना राज चला लो। सौतेली माँ मुझे कभी पढ़ने नहीं देगी। एक कॉपी किताब निकाल कर मैं सब फाड़ देता हूँ। बर्बाद हो गया तो बर्बाद ही हो जाऊंगा। इस घर में कहाँ घुसा चला रहा है? आज के बाद इस घर में तुम्हारा नो एंट्री। चल भाग यहाँ से। भैया, आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं? सही बोल रहा हूँ। ये देख रहा ना कागजात, पापा पूरा संपत्ति मेरे नाम करके गए हैं। चल भाग यहाँ से। भैया, हमारे साथ आप घात कर रहे हैं। पापा हमारे साथ ऐसा कभी नहीं करते। चलो बेटा। बच्ची यहाँ अकेली क्यों हो रही है? पापा, बेटा, लगता ज्यादा खा। दादी, मुझे पैसा दो ना, मुझे मिठाई खरीदना है। जगह मेरे पास पैसा नहीं है। अरे माँ, जब से इसके माँ बाप मर गए हमें परेशान करके रखती है। निकाल दो इसे घर से। यहाँ से घर में कभी मत आना।
करके रख दिया। आज के बाद घर में ढुक गया तो टांग तोड़ के रख देंगे। अनिरुद्ध तुम पागल हो गए हो, अपने भाई को धक्का क्यों दिया? सुन माँ, आज के बाद ये पागल घर में नहीं रहेगा। तो चल घर में। माँ मुझे 50,000 रुपये। तुम्हारा कोई जगह नहीं पागल। माँ मुझे 50,000 रुपये दो। मेरे पास पैसा कहाँ है जो तुम्हारा स्वेटर खरीदे? वहाँ एक घर दिखाई दे रहा है, चलो उन्हीं घर से कोई गर्म कपड़ा मांगते हैं। आंटी कोई गर्म कपड़ा हो तो दीजिए ना, मेरी बेटी को बहुत जोर से ठंड लग रहा है। अच्छा, तुम्हारे बेटी को बहुत ठंड लग रहा है। चले आते हैं। हम दोनों को चैन से जीने नहीं दोगे। चलो बेटी। टिफिनवा कहाँ लेके जा रही? चल भाग यहाँ से। टिफिनवा कहाँ लेके जा रही? चल भाग यहाँ से। मैं आपको कुछ नहीं करूंगी। माँ हम रोज दरवाजा बंद करके जाते हैं। भाभी ये लो तुम खाना खा लो, आज से स्कूल जाओगी। रोटी दो ना, बहुत जोर से भूख लगा है। ये रोटी मैं अपने कुत्ते के लिए लेकर जा रहा था। ठीक है भिखारी को ये लो। अंकल मैं भी आपके साथ खाऊंगी। भाभी तुम हमारे साथ मत खाओ, नहीं तो तुम्हारे मम्मी को मारने लगेंगे। रॉकेट खरीदेंगे, अपने लिए घर बनाएंगे, गरीब और अनाथ लोगों की मदद करेंगे। पापा मुझे ठंडा लग रहा है, स्वेटर कीन दीजिए। बेटी मेरे पास पैसा कहाँ है जो तुम्हारे स्वेटर खरीद दे? वहाँ एक घर दिखाई दे रहा है, चलो उन्हीं घर से कोई गर्म कपड़ा मांगते हैं। तो गाइस कोई गर्म कपड़ा हो तो दीजिए ना, आज मेरी बेटी को बहुत जोर से आज का वीडियो यहीं पर खत्म होता है। देखिए मेरा आँख बिल्कुल फूल गया, सूज गया और गरीबों के जीवन में इतना दुख काहे दिए हो? इंसान, मैं एक जादुई स्वेटर हूँ, मैं तुम्हारी हर इच्छा पूरा करूँगा। बेटी तुम यहीं पे खड़े रहो, मैं स्वेटर को निकालता हूँ। ये जादुई स्वेटर, हमारी कोई मदद करो। बेटी तू तो चमत्कार हो गया। तो गाइस आज का वीडियो यहीं पर एंड करती हूँ। और गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक करके जाइएगा। अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच, लव यू ऑल।